हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे टॉय कंस्ट्रक्शन व्हीकल के नाम इंग्लिश और हिंदी में। रेडी हो मज़ेदार लर्निंग के लिए? चलो शुरू करते हैं। Let's go. बच्चों, ये है बुलडोज़र। टॉय बुलडोज़र मिट्टी को धक्का देकर रास्ता साफ करता है। ये है टॉय बुलडोज़र। ये देखो, ये है एक्सकवेटर यानी खुदाई मशीन। टॉय एक्सकवेटर बड़ी बाल्टी से गड्ढा खोदता है। टॉय एक्सकवेटर, खुदाई मशीन। ये है क्रेन ट्रक। टॉय क्रेन ट्रक भारी चीज़ों को ऊपर उठाता है। ये है टॉय ट्रक, क्रेन ट्रक। ये देखो, ये है डंप ट्रक। टॉय डंप ट्रक रेत और पत्थर ढोता है। ये है टॉय डंप ट्रक। ये देखो बच्चों, सीमेंट मिक्सर। टॉय सीमेंट मिक्सर सीमेंट को घुमाकर मिलाता है। ये है टॉय सीमेंट मिक्सर। बच्चों, ये है रोड रोलर। टॉय रोड रोलर सड़क को सपाट बनाता है। ये है टॉय रोड रोलर। बच्चों, ये है बैकहो लोडर। टॉय बैकहो लोडर खुदाई और सामान ढोने दोनों का काम करता है। टॉय बैकहो लोडर। बच्चों, ये है फॉर्कलिफ्ट। टॉय फॉर्कलिफ्ट डिब्बों को ऊपर उठाता है। ये देखो बच्चों, ये है ट्रैक्टर। टॉय ट्रैक्टर खेत और निर्माण दोनों जगह काम आता है। ये है टॉय ट्रैक्टर, ट्रैक्टर। बच्चों, ये है लोडर ट्रक। टॉय लोडर ट्रक मिट्टी और रेत उठाता है। ये है टॉय लोडर ट्रक, लोडर ट्रक। ये है एस्फॉल्ट पेवर, सड़क बनाने की मशीन। ये टॉय सड़क ये पर है गर्म टॉय डामर फैलाता है। asphalt paver, सड़क बनाने की मशीन। ये है स्किड स्टीयर लोडर यानी छोटी लोडर मशीन। ये टॉय छोटी जगह में आसानी से घूमता है। छोटी लोडर मशीन। बच्चों, ये है टावर क्रेन। टॉय टावर क्रेन ऊंची इमारत बनाने में मदद करती है। ये है टॉय टावर क्रेन, टावर क्रेन। ये देखो, ये है ड्रिलिंग मशीन। टॉय ड्रिलिंग मशीन जमीन में छेद करती है। बच्चों, ये है स्नो प्लो ट्रक यानी बर्फ हटाने वाला ट्रक। ये टॉय सड़क से बर्फ हटाता है। स्नो प्लाउ ट्रक, बर्फ हटाने वाला ट्रक। ये है माइनिंग ट्रक यानी खादान ट्रक। ये टॉयज बड़े पत्थर ढोता है। ये है टॉय माइनिंग ट्रक, खदान ट्रक। बच्चों, ये है कंक्रीट पंप ट्रक। ये टॉयज पाइप से सीमेंट पहुंचाता है। पंप ट्रक की कंपनी कंस्ट्रक्शन सेटअप। ये देखो, ये है टेले हैंडलर। ये मशीन ऊंचाई पर सामान पहुंचाता है। टेली हैंडलर मशीन। बच्चों, ये है ग्रेडर। टॉय ग्रेडर सड़क को बराबर करता है। ये है टॉय ग्रेडर, ग्रेडर मशीन। बच्चों, ये है रेकिंग बॉल क्रेन यानी तोड़ने वाली क्रेन। ये टॉयज पुरानी दीवार गिराती है। तोड़ने वाली क्रेन। वाह बच्चों, आज हमने सीखे 20 टॉय कंस्ट्रक्शन व्हीकल के नाम। आपको कौन सा व्हीकल सबसे ज़्यादा पसंद आया? वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे मज़ेदार लर्निंग वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।